भूख बर्दाश्त करने की आदत होनी चाहिए, गरीबी में जीने का मजा होना चाहिए। आपको जिस मकाम पे रब ने रखा है उस मकाम पर आपके अंदर बुर्दबारी, तहम्मुल, सब्र होना चाहिए। आपके अंदर वो सारी चीजें होनी चाहिए जो आपकी शख्सियत को, और अगर आप ये नहीं करेंगे आपका विकार खराब हो जाएगा। आपकी वफादारी कायम रहनी चाहिए। आप थोड़ा हौसला करें, आप थोड़ा अपने अंदर वो चीज पैदा करें जो एक मोमिन की शान है। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि विकार तो ईमान का हिस्सा है।